अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू दिस चैनल। दोस्तों जी है एलईडी। सो इसका जो मसला है इसका मसला था आज के स्पीकर, लाउड स्पीकर का, ये आवाज़ नहीं दे रहे थे। तो स्पीकर ठीक थे, हमने चेक किए, तो मसला था इस एसी का। इसको भी हमने चेंज किया है, ओके हो गया है। तो ये है ऑडियो एसी, ये साउंड एसी, ये वाला साउंड एसी है, ये मेन एसी है, इसका पूरा पावर एसी मेन एसी। अच्छा, और एक बात मैं आपको बताऊं, ये सप्लाई जो है, ये सप्लाई ये हमने इधर से लेने हैं 12 वोल्ट। 12 वोल्ट सिर्फ क्या करना है, 12 वोल्ट आते हैं लाउड स्पीकर, सिर्फ स्पीकर को चलाने के लिए 12 वोल्ट मतलब हमें ज़रूरत पड़ते हैं। वगरना इस कार्ड को 5 वोल्ट 3 वोल्ट, ये 3 वोल्ट 5 वोल्ट से चल जाएगा, बिल्कुल पूरा कार्ड चल जाएगा। 12 वोल्ट हम सिर्फ यूज़ करते हैं ऑडियो एसी के लिए, इस एसी के लिए। ये देखें, ये जो नंबर आपको शो हो रहे हैं, ये ऑडियो एसी है। सो क्योंकि मैंने अब इसको इसलिए डायरेक्ट किया क्योंकि ये इसके पॉइंट लीक थे, तो ये मैंने डायरेक्टली इधर ही वायर इसको लगा दी है। तो अब इसके स्पीकर बिल्कुल ओके हो गए हैं, क्योंकि इसका ये मसला था, हमने ये चेंज किया ऐसी। तो ये देखें आप, ओके हो गया जनाब। अच्छा, दूसरी बात ये कि हमें पॉइंट ढूंढने के लिए, मतलब कोई ये इतना इजी है, बहुत ही इजी है, कोई मतलब मुश्किल काम हार्ड नहीं है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये 5 वोल्ट आपको क्लियरली नज़र आ रहा है, ये देखें 5 वोल्ट IR GND ग्राउंड है ये। उसके बाद KDS है, रेड है, ग्रीन है, ग्राउंड है, K1C, ये मतलब जहाँ तक जो ग्राउंड इसका ग्रीन तक, ये हमारे पॉइंट है इधर के, ये सेंसर काम करता है यहाँ से। बाकी ये आते हैं बटन के, जो आप उल्टे लगाएं या सीधे लगाएं, काम करना रिमोट ने, बटन तो ज़्यादा यूज़ ही नहीं होते। तो ये देखें, यहाँ से 12 वोल्ट सिर्फ इस सप्लाई से हमने 12 वोल्ट लेने हैं। सप्लाई लेगी 2 + 2 सप्लाई का मैं कह रहा था, इसका कोई मतलब ज़्यादा इसका कोई काम, इसका यही काम है, इसने 12 वोल्ट देने इस कार्ड को। कार्ड ने ऐसी ऑडियो मतलब साउंड ऐसी को इसने डिलीवर करने हैं, 12 वोल्ट ने साउंड ऐसी चलाना है। 12 से ये कॉइल जो है ना, ये वाली कॉइल, ये वाली जिस पे अंगूठा है मेरा, तो ये वाली कन्वर्ट करती है 5 वोल्ट में। 5 वोल्ट आगे, बाकी सारा कार्ड 5 वोल्ट पे चलता है। तो दूसरी बात बाकी ये लैंप हो गया ना, ये लैंप, सो ये भी 12 वोल्ट ही देता है। इसने 12 वोल्ट देने, अंदर इसके जो लेज़र LED बल्ब लगे हुए हैं ना, जो मतलब इसकी जो क्वालिटी और LCD की लाइट है वो ये मैनेज करते हैं। अगर बाजू का ये मतलब अगर ये ख़राब हो गया या अंदर से LED वो भी रिपेयर हो जाती है, उसके लिए सिर्फ नॉर्मल से हम LED लेंगे, जो LED की होती है स्पेशली, वो लेके हमें ये लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो छोटी सी चिप मिलती है बाज़ार से, मार्केट से आप ले सकते हैं। घर बैठे ये सब कुछ ईज़िली, आसानी से और बहुत ही पुरकशिश तरीके से आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। अगर बाज़ औक़ात ये कार्ड रिपेयर ना भी हो रहा हो, आप न्यू लेके इसको लगा सकते हैं इधर बिल्कुल ईज़िली। अब ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, बल्कि रेडी हो गया है। अगर हम मतलब ये कार्ड रिपेयर नहीं करते, ज़ाहिर सी बात है हमें नया लगाना पड़ता। तो अब बिल्कुल रिपेयर हो चुका है। हम इसका आपको साउंड सुनवाएंगे। बेसिकली हम इसको फिट कर लें पहले। जी फ्रेंड्स, हम इसको फिट कर रहे हैं। अच्छा, कोई भी LED के मुतालिक आपका अगर कोई क्वेश्चन हो, कुछ भी हो, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर
ज़रूर बता दीजिएगा, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो आप तक मुसलसल पहुंचती रहे। ये रिफिट हो चुकी है, अब इसको फिट कर रहे हैं। अच्छा, दूसरी बात, हमने ये लगाते हैं ना जब, तो उनको एहतियात से लगाना चाहिए ताकि अगर कोई भी रॉन्ग चीज़ लगी ना, रॉन्ग मतलब गलत हमने लगा दिया तो उल्टे जो वोल्ट होते हैं ना, तो वो LCD को नुकसान दे सकते हैं। ये देखिए, रात मेहनत करके मैंने पढ़ाया तुझे। ये देखें जी, बिल्कुल ओके हो गया, इसका साउंड क्लियर है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल बटन को दबा दें ताकि हमारे वीडियो तक पहुंचते रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। हम नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे, इसकी सारी मालूमात आपको देंगे इंशाल्लाह।